बूस्टर जेट इंजन सुजुकी की। और ये बलेनो आरएस है और इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, काफ़ी दिन से मतलब कस्टमर फेस कर रहे हैं, कई जगह दिखाए भी, बट उनको काफ़ी समय दिया गया कि इसमें सॉर्ट आउट करेंगे, तो थोड़ा समय लेंगे इसका। और इसमें डायग्नोसिस में थोड़ा टाइम लग रहा था कि मेरे पास आई है ये गाड़ी, उसमें ये आवाज़ आ रही है, मैं आवाज़ सुना देता हूँ आपको। ये नॉइज़ जो आ रही है बेसिकली हमारी जो है इसके कैपेट साइड से आ रही है, और उसमें ज़्यादा कुछ नहीं था इसमें। ये पाइप बेसिकली एक कॉमन होता है, ये वाला पाइप ये वैक्यूम का होता है, ठीक है। बेसिकली यही निकल जाता है हमारे पाइप, इससे वैक्यूम से ये पाइप निकल जाता है ये होट से, देन ये साउंड आती रहती है। ये अभी भी आ रही है साउंड, और इसी के लिए काफ़ी कस्टमर काफ़ी परेशान हो रहे थे कि मेरे इंजन से आवाज़ आ रही है, बट ऐसा नहीं है, ये कॉमन सी प्रॉब्लम होती है, ये निकल जाती है। और बलेनो आरएस में ये थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम भी आई है, तो इसको देखिए मैं सॉर्ट आउट करता हूँ। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, इसको यहाँ पे ऐसे प्लग कर देंगे, ये साउंड इसका जो है बंद हो जाएगा। अब इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रही है, ये निकल गया था, जिसकी वजह से जो है एक तरह की साउंड आ रही है, निकल जाता है कभी कभी सर्विस के टाइम। ये कभी भी एयर फिल्टर अगर खोला जाए तो ये भूल जाता है या बाय मिस्टेक निकल जाता है, बट इसी वजह से ये नॉइज़ आती है। इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बट क्या था कि कस्टमर काफ़ी परेशान थे, और उनको जो है उनको काफ़ी प्रॉब्लम भी हो रही थी आवाज़ से कि आवाज़ आ क्यों रही है, क्योंकि इंजन में पहले आवाज़ नहीं थी। बट क्या है कि कुछ टाइम से ये आवाज़ आनी शुरू हो गई, तो बस ये मेरे पास आई, तो मैंने इस चीज़ को डायग्नोस किया, काफ़ी डायग्नोस किया इसमें, और देन मुझे ये चीज़ मिली। तो इस वीडियो के बस इतना ही, थैंक यू। और कभी भी बलेनो आरएस में अगर इस टाइप के अगर नॉइज़ आ रही हो तो कुछ नहीं करना है, सबसे पहले हमें वैक्यूम सिस्टम इसकी चेक करनी पड़ेगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा इसमें वैक्यूम की कनेक्शन दिए हुए हैं। बिकॉज इसमें जो है बूस्टर जेट इंजन लगा हुआ है, ये इसमें हमारा टर्बो चार्जर भी इसमें मिल जाता है। देखिए टर्बो चार्जर है, ये पेट्रोल गाड़ी में हमें टर्बो चार्जर प्लस इसमें थ्रॉटल बॉडी भी हमें मिल जाती है। आप देख सकते हैं, और थ्रॉटल बॉडी हमारी इस लोकेशन में लगी होती है, और ये 3 सिलेंडर होता है, ये हमारा 1000 सीसी की बूस्टर जेट इंजन होता है, और इसमें ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम होती नहीं, बस सबसे ज़्यादा कनेक्शन इसके वैक्यूम्स के होते हैं। इस वजह से इसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है कि हाँ कोई कनेक्शन वीक हो गया, तो इस वजह से ये इरिटेटिंग साउंड आती है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू।